ये छोटा सा जानवर जो लकड़ी लेकर इधर उधर भाग रहा है, इसका नाम बीबर है। यह एक परफेक्ट इंजीनियर है। इसके दांत इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं कि ये लकड़ी को मक्खन की तरह काट डालता है। ये अपना डैम बनाते हैं, एक ऐसी दीवार जो पानी के डायरेक्शन को बदल देता है। डैम पानी के फ्लो को बंद या स्लो कर देता है, जिससे यहाँ एक तालाब बन जाता है। पर सवाल यह है कि यह डैम क्यों बनाता है? आंसर इज अपनी सुरक्षा के लिए। यह अपना घर तालाब के बीचों बीच बनाता है ताकि शिकारी जानवर इन तक ना पहुंच सके। ये तालाब के नीचे अपना खाना भी स्टोर करके रखता है, जो विंटर सीजन में काम आती है।